नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त प्रिया आपके ही चैनल DIY थिंग्स विद प्रिया में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का जो हमारा प्लांट है जस्टिस या अंधा तोड़ा है या मालाबार नट बोलते हैं या अडुल्सा भी नाम है इसका। अंधा तोड़ा, वसा या बाशोक पाता, बंगाली में इसको बाशोक पाता के नाम से ही जानते हैं। और दोस्तों, ये जो प्लांट है ये एक मेडिसिन का काम करता है, जैसे जुखाम का होना या बुखार का आना, उल्टी होना, खून की कमी, हाथ पाँव का फूलना, ये सारी चीज़ें बॉडी में जितनी तरह की भी प्रॉब्लम है वो सारी चीज़ों के लिए ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो आप इसको ज़रूर लगाइए। अगर आपको इसका कहीं पर कटिंग मिल जाए या प्लांट मिल जाए तो आप इसको ज़रूर लगाइए। दोस्तों, ये बहुत ही आसानी से जो है उग जाता है। इसे कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान है। मैंने इसको जो है कटिंग से ही ग्रो किया है। और दोस्तों, इसकी जो पत्तियों की अगर बात करें, वैसे तो इसके जो इस प्लांट के जितने भी चीज़ें हैं, जैसे फूल हो गया या लीव हो गई या फल हो गए, जड़ हो गई, छाल हो गई, ये सभी काम आते हैं। लेकिन दोस्तों, इसमें जो पत्तियाँ होती है इसकी, ये पत्तियाँ सबसे ज़्यादा काम में आती है इसके दवाइयों के रूप में। अगर दोस्तों आप इसको किस तरह से यूज़ करना है, तो इसको जो है काढ़ा जिस तरह से बनाते हैं घर पे उसी तरह से बनाना होता है। और इसके जो पत्तियाँ जो होती है वो काफ़ी चिकनी होती है, बिल्कुल हरे कलर की होती है और बहुत ही सॉफ्ट होती है। आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर होता है और बहुत ही घना हो जाता है। मेरा जो ये प्लांट है दोस्तों, ये 2 महीने का है और मैंने इसको जो है कटिंग से ग्रो किया है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा कटिंग से मैंने इसको ग्रो किया है और ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। तो आप चाहे तो इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं या अगर आपको प्लांट मिले तो प्लांट भी आप जो है ला सकते हैं। दोस्तों, इसमें फ्लावर भी आते हैं, इसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। और ये दोस्तों इसका जो लीव्स वगैरह है या फ्लावर वगैरह है जो भी है दोस्तों, सभी चीज़ें बहुत ही कड़वी होती है। इसीलिए जब भी आप इसका काढ़ा वगैरह बनाएं तो उसमें आपको हनी या मिश्री मिलाना पड़ेगा। अब दोस्तों, इसके प्लांट की बात करेंगे तो ये झाड़ी की तरह हो जाता है। इसकी जो हाइट है 4 फीट से 7 फीट तक बढ़ती है। और कभी कभी ये काफ़ी अच्छा अगर इसको एटमॉस्फेयर मिल जाए तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ा भी हो जाता है, तो 15-20 फीट भी हाइट इसको मिल जाती है उस समय। और इसके जो फ्लावर है दोस्तों, ये मई जून से लेकर आते हैं और जो इसके जो फल बनते हैं वो जो है जुलाई अगस्त तक बनते हैं। और इसकी पत्ती, फूल, छाल, मूल सभी चीज़ें जो है वो यूज़ में ली जाती है। दवाइयों के रूप में ही इसको ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो आप इसको अपने घर पर लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से उग जाता है। ज़्यादा इसको केयर भी करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस इसको जो है नॉर्मल जो जगह है, अगर आप गार्डन है आपके पास नीचे कहीं, तो आप वहाँ लगा देंगे तो इसे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ वाटर से भी ये ग्रो हो जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आप मेरी तरह पॉट में लगा रहे हैं तो इसको वेल ड्रेन सॉइल चाहिए और नॉर्मल जैसे हम लोग खाद वगैरह देते हैं सभी प्लांट में, तो इसमें भी उसी तरह से थोड़ा बहुत देना होता है। और हल्का फुल्का फर्टिलाइज़र भी आपको इसमें दे सकते हैं। जैसे दूसरे जो फ्लावर वगैरह के प्लांट हैं उसमें हम 10 से 12 दिन में अप्लाई करते हैं, इसमें मंथ में एक बार भी देंगे तो भी चलेगा। और पानी आप दिन में एक बार देते रहिए तो ये प्लांट जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा और बहुत ही बुशी हो जाता है इसका प्लांट। और इसके जो लीव है दोस्तों, मेरा जो ये प्लांट है ये कटिंग से ग्रो है और ये बहुत ही छोटे साइज़ का है, इसीलिए आपको पत्तियाँ छोटी दिख रही है थोड़ी। लेकिन दोस्तों, इसकी जो पत्तियाँ है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है और चौड़ी हो जाती है। तो जब भी आप इसके लिए, अगर मान लीजिए बुखार हो रहा है या जुखाम हो रहा है, जुखाम के लिए जैसे पुरानी से पुरानी जो जुखाम होते हैं जो बिल्कुल ठीक नहीं हो रहे हैं आपके, आप जैसे गले में कुछ फंस रहा है, इस टाइप का कुछ हो रहा है या छाती में कफ वगैरह जमा है, तो उसके लिए जो ये बाशुक पाता है इसका काढ़ा बना सकते हैं आप। दोस्तों, काढ़ा बनाने के लिए आपको जो है ये बाशुक पाता की जो पत्तियां है वो 3 से 4 लेनी है और उसको थोड़ा सा तोड़ लेना है। अब आपको 1.5 गिलास जितना वाटर लेना है, यानी 1 गिलास अगर आपका 200 ml का है तो आपको 350 ml वाटर लेना है। और उसमें जो है छोटा सा टुकड़ा, बिल्कुल ही भी छोटा सा, आधे चम्मच से भी कम होगा वो, 1/4 चम्मच जितना अदरक का आप पेस्ट ले सकते हैं, या अदरक को जैसे हम चाय में कूट के डालते हैं वैसे भी आप कर सकते हैं। और काली मिर्च आपको जो है 4 से 5 जो है काली मिर्च के दाने भी कूट कर आपको डालना है पानी के अंदर। और तीनों चीज़ों को मिलाकर आपको 10 मिनट तक बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद में आपका जो 1.5 गिलास वाटर है वो 1 गिलास बन जाएगा।
तो दोस्तों अब जो ये मिश्रण बना है इसको आप छान लीजिएगा, और छानने के बाद आप इसमें चाहे तो मिश्री डाल सकते हैं, और अगर आप हनी अफोर्ड कर सकते हैं तो हनी डाल सकते हैं। हनी से बहुत ही जल्दी काम करेगा आपके जो भी जुकाम है या पुरानी सर्दी जमी हुई है। तो इसका सेवन अगर आप 4 दिन तक करेंगे, यानी आपको पर डे 3 टाइम लेना है, 3 बार जैसे हम लोग कफ सिरप वगैरह लेते हैं तो वैसे ही इसको भी आपको लेना है। और आप 1-1 कप जितना ले लीजिए, बहुत ज़्यादा मत लेना। आप 1-1 कप जितना आप अगर लेंगे तो आप 4 दिन तक भी अगर लेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो खांसी है उसमें बहुत ही ज़्यादा सुधार हो रहा है। दोस्तों हनी जो है आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हैं, 1 चम्मच भी ऐड कर सकते हैं या 1.5 चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के लिए नीचे रेड बटन पर क्लिक करना ना भूलें, और मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों आपको कोई भी जानकारी चाहिए या वीडियो से संबंधित कुछ भी आपको पूछना है या आपको बताना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, और नहीं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, बाय।